हेलो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए उर्दू कड़ी में हमारा अगला नया वीडियो वीडियो लेकर आए हैं पिछले में हमने जमीर और की इकसाम पढ़ी थी आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं फैल और उसकी इकसाम के बारे में तो दोस्तों चलिए फेल और उसकी इकसाम के बारे में जानने के लिए चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो तो दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है फाइल जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ फाइल तो फाइल आखिरकार होती क्या है दोस्तों इसको हिंदी में बोलते हैं क्रिया क्या बोलते हैं क्रिया और उर्दू में बोलते हैं फाइल यानी कोई काम इंग्लिश में इसको वर्ब बोला जाता है तो दोस्तों चलिए फाइल की तारीफ हम यहां पर आपको बताते हैं फाइल ऐसे लफ्ज या अल्फाज जिनसे किसी काम का करना या होना मालूम हो उसे फ़ाइल कहते हैं अगर हम हिंदी में कहें तो ऐसे शब्द जिनसे किसी काम का करना या होना पता चले उसे क्या कहते हैं क्रिया कहते हैं इंग्लिश में इसे वर्ब कहेंगे तो चलिए दोस्तों देखिए फ़ाइल के बारे में इसकी तारीफ ऐसे लफ्ज या अल्फाज जिनसे किसी काम का करना या होना होना मालूम हो, मालूम हो. उसे फाइल कहते हैं फाइल कहते हैं, हैं। अब देखिए दोस्तों ये आपके सामने हमने लिखी है फाइल की तारीफ अब देखिए इसकी मिसाल मिसाल फाइल की मिसाल है जैसे हम कोई भी काम करते हैं खाना पीना हंसना बोलना उठना ये सब क्या है फैल की मिसाल हैं जिसमें हम कुछ मिसाले लिखते हैं खाना पीना पीना लिखना चलना वगैरह दोस्तों इस तरीके से ऐसे लफ्ज जिनसे किसी काम का करना या होना मालूम हो यानी कोई काम का वहां पता चल कि कोई काम यहां पर हो रहा है जैसे खाना हम खा रहे हैं बोलना बोल रहे हैं हंसना हंस रहे हैं चलना चल रहे हैं दौड़ना दौड़ रहे हैं तो ये सब चीजें होती है वो कहलाती है फाइल कहलाती है अब देखिए दोस्तों ये तो हो हमारे फेल की तारीफ और उसकी कुछ मिसालें अब आगे देखिए देखते हैं कि फेल जो होती है इसके अंदर क्या आता है देखिए फेल जो लफ्ज होते हैं ये दो जुज्स से मिलकर बनते हैं और दो जुज्स कौन कौन से हैं देखिए दोस्तों जैसे मेरा सामने लिखा है खाना क्या लिखा है खाना अब खाना जो मैंने लिखा है पर खाने के अंदर एक पहला जो हमारा जूस है वो है खा और दूसरा है ना क्या है खा और ना दो चीज यहां पर है तो आगे का जो कहला खेला है कहलाता कहलाता है है, माद्दा। यानी माद्दा। यानी है ये मादाह यानी मादह यानी जो इसकी मेन जो मूल धातु जिसे हम बोलते हैं या मेन जो हर्फ हम बोलेंगे इसका आगे वाला ये कह रहा खा अब ना ना जो पीछे आया है इसमें इसे बोलेंगे क्या बोलेंगे मजदर क्या मजदर मजदर तो कोई भी जो फेल है यानी फेल का जो लफ्ज होता है वो फेल किससे मिलकर बनती है दो जिससे मिलकर बनती है ठीक है उसके दो हिस्से होते हैं ये एक आया मादा और एक मजदर मजदर यानी पीछे जो ना लगा होता है वो मजदर कहलाता है कोई भी आप फेल देखो उस फेल में पीछे आखिर में ना लगा होता है क्या लगा होता है ना खा ना पी ना बोल ना हंस ना चल ना तो जितनी भी अपने फेल होती हैं उनके पीछे क्या है आखिर का जो हमारा जो हर्फ होता है वो होता है ना क्या होता है ना और आगे जो उसके जो भी लगता है आगे वो माददा कहलाता है क्या कहलाता है मादा तो आगे का जो तो हमारा हफ रहेगा जैसे खा पी लिख चल बोल वगैरह माता इनके बीच जाएगा ना तो ना क्या कहलाएगा मस्त तो दोस्तों इस तरीके से ये थी हमारी फाइल और उससे जुड़ी हुई कुछ मालूम अब पढ़ते हैं हम फाइल की तारीफ और मिसाल के बाद और हमारा आता है फायल की किस्म देखिए फाइल की किस्म फाइल किसमें यानी इसकी इकसाम पहली आती है इसकी इकसाम क्या आएगी जुमले के एतबार से जुमले के एतबार से फैल की इसमें दूसरी आती है हमारी यहां पर बनावट के लिहाज से बनावट के लिहाज से फैली किस्में तीसरी हमारी आती है जमाने के लिहाज से यानी जमाना के लिहाज से यानी पहली की जो किस्में हैं पहली हमारा आई है जुमले के एतबार से फैल की किस्में ये कितनी होती है दोस्तों दो होती है पहली हमारे आती यहां पर हम कहते हैं फैले मारूफ। फैले मारूफ मारूफ और दूसरी होती है फैले मजहुल फैले अब देखिए दोस्तों जुमले के एतबार से तो फैल की दो किस्म आई है फैले मारूफ और फैल मज़हूल तो फेले मारूफ क्या होती है अब देखिए फेले मारूफ उस फाइल को कहा जाता है जिसमें के अंदर काम करने वाले फाइल का पता लगता है जैसे असलम ने दरवाजा खोला क्या कहा मैंने असलम ने, ने दरवाजा खोला तो इस जुमले में हमें पता लगा है कि दरवाजा खोलने वाला फाइल कौन है काम करने वाला असलम मैंने कहा कि हम पढ़ रहे हैं तो इस जुमले में क्या है पढ़ने वाले कौन है हम यानी इसमें फाइल का क्या है पता है तो जैसे अपन कह रहे हैं यहां पर शांति ने कपड़े धोए तो शांति क्या है कपड़े धोने वाली ने काम करने वाली तो जुमले के अंदर जब फाइल का पता लगे यानी फाइल के साथ फाइल भी आए जुमले के अंदर तो वो कहलाता है हमारा क्या कहलाया फेल मारूफ यहां फाइल का पता चलता है कि फाइल कौन है काम करने वाला कौन है दूसरी आती है फैल इसके अंदर क्या होता है फेले मशगूल ऐसी फाइल को कहते हैं जिसमें जुमले के अंदर काम करने वाले यानी फाइल का पता नहीं चलता है काम करने वाला आखिरकार है कौन इसे कपड़े धुल गए अभी मैंने जुमला बोला कपड़े धुल गए अब कपड़े धोए किसने ये पता नहीं है तो यह क्या फेले मशगूल मैंने कहा दरवाजा खुल गया अब दरवाजा खुला तो है लेकिन किसने खोला ये पता नहीं है कहला है हमारा फैल मशगूल जुमले के एतबार से फेल की दो किस्में पहली फैल मरूफ जहां फाइल का पता चलता है दूसरी हमारी फैल मशगूल जहां फाइल का पता नहीं चलता है काम करने वाला कौन है अब दूसरी हमारे आती है बनावट के लिहाज से अब बनावट के लिहाज से फाइल की तीन किस्में हैं कितनी है तीन बनावट के एतबार से हमारी पहली जो फेल आती है वो है फैल लाजम लाजिम के अंदर जो होता है फाइल तो होता है लेकिन मफकूल नहीं होता इस फाइल के अंदर जुमने में काम करने वाले यानी फाइल पर क्या होता है उसका असर पड़ता है जैसे मैं आपको तो बताता हूँ रुकैया रोती है रुकैया रोती है तो यहां काम करने वाली फाइल को रुकैया है और रोती है तो रुकैया रो रही है तो यहां पर क्या है रुकैया पर इसका असर पड़ रहा है तो यहां पर मफूल नहीं है कर्म यानी नहीं है तो इसको हिंदी में बोलते हैं हम है अकर्मक क्रिया इसके अंदर कर्म नहीं होता है कर्म यानी मफूल जुमले के अंदर नहीं होता है क्या होता है फाइल और फाइल फाइल और फाइल से ही जुमला मुकम्मल हो जाता है अकर्मक क्रिया यानी जैसे मैंने कहा मैं दौड़ा अब मैं दौड़ा तो असर किस पर पड़ा मुझ पर ही पड़ा यहां पर क्या जुम्मन में है? फाइल है और फाइल है काम करने वाला और काम जो दौड़ने का वाला वो चीज है जिसे मैंने कहा कि साहिल हसा साहिल काम करने वाला है और हसा यानी साहिल पर इसका असर पड़ा तो साहिल फाइल है और हंसना फाइल है इस तरीके से हमारी हुई है फैल लाजम दूसरी हमारी आती है फैल मुत आदि क्या आती है फैले मुतदी और फैले मुतदी में क्या होता है इसको हम हिंदी में बोलते हैं सकर्मक क्रिया अब इसमें क्या होता है कि फाइल और फाइल के साथ जुमले में मफूल भी होता है और असर किस पर पड़ता है मफूल के ऊपर पड़ता है कहा पड़ता है मफूल के ऊपर अब देखिए जी मैंने कहा कि मैं फुटबॉल खेल रहा हूं क्या है मैं फुटबॉल खेल रहा हूं तो यहां असर किस पर पड़ रहा है फुटबॉल पर यानी मैं तो क्या हूं फाइल हूं काम करने वाला और खेलना क्या है फाइल है और मफूल क्या है फुटबॉल यानी इसमें क्या है इस फाइल के अंदर जुमला है मफूल के जरिए वो मुकम्मल हुआ है जैसे एक लेते हैं इसके अंदर मिसाल अख्तर खत लिखता है अख्तर क्या लिखता है खत लिखता है तो अख्तर क्या है फाइल है और खत क्या है मफूल है और लिखना क्या है फाइल है तो इस जुमले में भी क्या हुआ कि अख्तर फाइल है लिखना फाइल है और अपने कहना खत क्या है मफूल है तो असर किस पर पड़ रहा है खत पर पड़ रहा है खत के ऊपर लिखा जा रहा है तो फाइल मुत जो होती है वो फाइल फाइल और मफूल इन तीनों के जरिए जुमला मुकम्मल होता है अब तीसरी हमारी जो आती है वो आती है फैल नाकिस अब फैल नाकिस जो हमारी तीसरी है इसके अंदर क्या होता है जुमले में काम नहीं किया जाता है यहां काम किया नहीं जाता है बल्कि काम क्या होता है हो जाता है यहां काम का करना नहीं पाया जाता काम का होना पाया जाता, जाता, जाता है और यहां पर फेल नाकिस के अंदर जो क्या नाम अपना जो असर होता है उस असर को साबित किया जाता है यानी क्या होता है फेल साबित करती उस असर को और यहां पर क्या होता है कोई ना कोई खबर जरूर पाई जाती जैसे मैंने कहा कि मोहसिन बीमार है मोहसिन बीमार है अब यहां पर क्या हुआ मोहसिन ने कोई काम नहीं किया काम क्या हुआ है वो काम क्या हुआ है बीमार होने का तो जान मुझसे बीमार नहीं हुआ वो हो गया है काम उसने किया नहीं है काम हो गया है और काम क्या हुआ है बीमार होने का तो यहां से हमें खबर मिली कि वो बीमार है और दूसरा उस फेल ने अपना असर साबित किया यानी उसके मौसम के ऊपर असर पड़ा है। तो इस तरीके से क्या है यह है फैल नाकिस इसके अंदर खबर मिलती है कोई और खबर के साथ साथ क्या होता है फैल अपना असर भी साबित करती है और काम किया नहीं जाता काम हो जाता है काम का होना यहां पाया जाता है तो यह थी हमारे फैल नाकिस तो इस तरीके से हो गई हमारी फैल नाकिस तो बनावट के लिहाज से हमारी फेल की तीन किस्म हो गई है फेल लाजिम फैल मुतादी और फैल नाकिस अब अगली हमारी आती है जमाने के लिहाज से फेल की किस्में अब जमाने के लिहाज से फेल की तीन किस्में होती हैं पहली हमारा आती है फेले माजी क्या कहते हैं उसे फेले माजी फेले माजी को हम हिंदी में बोलते हैं भूतकाल और उर्दू में बोलेंगे इसे हम गुजरा हुआ जमाना यानी गुजरे हुए जमाने में जब कोई काम होता है बीते हुए कल में जब कोई काम होता है तो हम उसे बोलते हैं फैले माजी यानी गुजरे हुए जमाने में जब कोई काम हुआ हो तो उसे फैले माजी बोलेंगे हिंदी में भूतकाल और इंग्लिश में पास्ट पास्ट टेंस दूसरी तो हमारा आती है फैले हाल फेले हाल और फैले हाल किसे कहते हैं उर्दू में से कहते हैं फेले हाल हिंदी में से कहते हैं वर्तमान काल और इंग्लिश में से कहते हैं प्रेजेंट यानी प्रेजेंट यानी जो चल रहा है तो वो क्या फेरे हाल कहलाएगा यानी अब अगला हमारा आता है फेल मुस्तकबिल अगले हमारे क्या आती है फेल मुस्तबिल फेल मुस्तकबिल जो होता है इसे हम हिंदी में बोलते हैं काल और इंग्लिश में बोलते हैं फ्यूचर अब देखिए दोस्तों फैले मुस्तकबिल क्या है जब कोई काम आने वाले जमाने में किया जाना हो या उससे क्या लगे हमें जुमले से आने वाले जमाने में किसी काम का किया जाना पता लगे तो वो क्या कहलाएगा फैले मुस्तकबिल कहलाएगा इस तरीके से जमाने के लिहाज से हमारे तीन फेल की किस्में हैं फेले माजी फैल हाल और फैले मुस्तकबिल तो दोस्तों इस तरीके से ये थी हमारी जमाने के लिहाज से फेल की तो दोस्तों आज हमने पढ़ा है फेल की तारीफ जो हमने आपके काम लिखी है उसके बाद हमने पढ़ी फेल की मिसालें फेल क्या होती है उसकी मिसाल क्या है उसके बाद हमने आपको बताया है कि फेल जो होती है जो लफ्ज होता है वो दो जुस से मिलकर बनता है एक होता है मादा और एक होता है मजदर मजदर होता है ना सभी फेल में पीछे लगता है दूसरा हमारा इसके बाद हमारा आता है फेल की किस्में जो हमने पढ़ी जुमले के एतबार से दो आई थी हमारी फैलूफ और फेले फिर हमारी बनावट के लिहाज से फेल की आई थी तीसरी हमारी आई जमान जमाने के लिहाज से फेल की किस्में फेले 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 जमान, फेल की किस्में, फेले माजी फेल हाल और फैल मुस्तकबिल तो उर्दू पाइश सुनी हुई हमने आपको आज अहम मालूम यहाँ दी है तो दोस्तों आपको ये मालूम कैसी लगी और आगे भी इसी मालूम हासिल करने के लिए देखते रहिए हमारे चैनल को और हमारे वीडियो को तो दोस्तों चलिए चलते हैं और मिलते हैं आगे नए वीडियो में नई नॉलेज के साथ तो दोस्तों चलते हैं अलविदा